हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल डेली लाइफ विद अनीका। और आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ आज का व्लॉग। आज की रूटीन किस तरह से हो पाती है। और यहाँ पर मैं ये जो सामान निकाल रही हूँ, आज हमने देनी थी न्याज। तो घर पे नहीं बनाएंगे क्योंकि ज़्यादा चीज़ें हैं, तो इसलिए ये सब सामान उसी के लिए है। तो हम बाहर से बनवाएंगे और बस उनको सामान पूरा करके दे देंगे ताकि वो पूरा रेडी करके हमें दे दे जो भी हमने आज बनाना है। और ये आप देख सकते हैं जो किचन है वो बिल्कुल ही क्लीन हो गया है। जो चीज़ें थी वो मैं एक साथ एक साइड पे रख दी हैं। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो उन्होंने राइस बना के देने थे वो बना के भेज दिए हैं। और उसके बाद मम्मा ने यहाँ जो ख़त्म के लिए मस्जिद में जाने थे वो अलग से निकाल लिए। और इसके बाद हम अलग अलग पैकेट में पैक कर लेंगे बाद में, ताकि लोगों को देने में आसानी हो। तो बस यहाँ पे यही काम हो रहा था। और यहाँ पर मैं भी मम्मा के साथ हेल्प करवा रही थी पैकिंग करने में। तो यहाँ पर हमारा ऑलमोस्ट जो काम है वो हो गया था। हमने सिर्फ पैकिंग करनी थी, बाकी बाहर जो भी देना था, जिसको भी रिलेटिव्स को, दोस्तों को या ऐसे ही मोहल्ले वालों को, तो फिर वो सिर्फ भाई ने देना था। बाहर वाला काम हमारे ज़िम्मे नहीं था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट सब पैक हो गया है। जो रिश्तेदारों को देना है या रिलेटिव्स को, दोस्तों को, वो सब हमने एक साथ अलग अलग करके रख लिया है। और ये हमारा काम हो चुका था। कल हमने अच्छे से न्याज भी दिलाई। तो उसके बाद ये उसके नेक्स्ट डे है। तो नेक्स्ट डे मैं मॉर्निंग में उठी तो बारिश बहुत ही तेज़ हो रही थी, आप देख सकते हैं। तो आज तो बारिश 2 घंटे 1 घंटा लगातार हुई, जिसकी वजह से हमारे दरवाजे के आगे बिल्कुल पानी ही पानी हो गया। और तकरीबन 1 घंटा 2 घंटे ऐसे मुसलसल बारिश होती रही। तो बस हमने बारिश को एंजॉय किया। और यहाँ पर मैं और मम्मा गेम खेल रहे थे ऐसे ही। मैंने सोचा कोई क्यों ना कुछ फ्री टाइम गुजार ले, क्योंकि सुबह का टाइम था। तो नाश्ता वगैरह करके हम सब फ्री हो चुके थे। तो यहाँ पर हमने 2 से 3 दफ़ा मैंने गेम खेली और सिर्फ़ 1 दफ़ा मैं जीती होंगी, बाकी 2 दफ़ा मैं हार गई, क्योंकि मुझे ये गेम इतना खेलना नहीं आती। तो बस मैं ऐसे ही टाइम पास हम करते रहे, बातों बातों में हमारा टाइम गुजरता गया। और उसके बाद ये सब काम करने के बाद मैंने करनी थी आज लंच की तैयारी। और लंच में मेरा दिल था कि कुछ स्पेशल बनाने को, जो मैंने पहले कभी ट्राई ना किया हो। तो देखते हैं क्या बनता है, क्या होता है। और बाद में इवनिंग में भी कुछ ना कुछ बनाना होगा। तो ये सब करने के बाद, एंजॉय करने के बाद, मैं किचन की तरफ आ गई। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आज बनाने वाली हूँ तवा पुलाव। मैंने पहले कभी ट्राई नहीं किया, बस ऐसे ही यूट्यूब पे कुछ वीडियोस वगैरह देखी हैं। तो मुझे जो सबसे सिंपल और नॉर्मल लगा, जिसमें कुछ इतना काम भी ना हो और जल्दी इजीली बन जाए, तो मैंने सोचा क्यों ना वो ट्राई करें। और यहाँ पर जो भी मसाला नॉर्मली यूज़ होता है, अदरक लहसुन प्याज वगैरह, वो सब मैंने डाला। उसमें 1-2 एग ऐड किया। और फिर बॉयल जो मैंने राइस करके रखे थे वो डाल के मिक्स करके इसको दम पे रख दिया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो तवा पुलाव है वो रेडी है। और ये है इसका फाइनल लुक। उम्मीद है आपको ये रेसिपी, इजी सी रेसिपी, अच्छी लगी होगी। और उसके बाद इवनिंग का टाइम था और इवनिंग में मैंने बस ये स्नैक्स बनाया और कुछ भी नहीं। और इसका फुल रेसिपी मेरे शॉर्ट्स पे इसी चैनल पे होगी, तो आप जाके देख सकते हैं। उम्मीद बस यही था मेरा आज का व्लॉग छोटा सा। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। तो बस अब के लिए यही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।